हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब बढ़िया होगा। सो गाइस, खांसी और गले के दर्द ने कर रखा है परेशान। सो आजमा लें ये चार घरेलू नुस्खे। छाती से निकल जाएगा कब। आजकल वैसे भी अभी हल्के हल्के ठंड, गर्मी आने वाली है और हल्की सी मायूसी से ठंड छाई हुई है। सो इसमें बहुत सारे बैक्टीरियाज एक्टिव हो जाते हैं जिससे ये प्रॉब्लम बढ़ने के चांसेस रहते हैं। सो खांसी दूर करने के देसी उपाय, अगर आप इन दिनों खांसी की समस्या से जूझ रहे हैं और दवाई पीने के बावजूद आराम नहीं हो रहा है, तो हम आपको चार गजब के घरेलू नुस्खे बताते हैं। इन नुस्खों को आजमा कर आप खांसी को जड़ से दूर भगा सकते हैं। सो होम रेमेडीज टू क्योर काफ। सर्दियों का मौसम अब विदाई की बेला में है। दिन में अब हल्के हल्के गर्मी होनी शुरू हो गई है। इस तरह के मौसमी बदलाव में बैक्टीरिया और वायरस एक्टिव हो जाते हैं, जिससे खांसी, जुकाम, बुखार, छाती में दर्द, गले में खराश और बंद नाक जैसी समस्याएं झेलनी पड़ती हैं। इस मौसम में सबसे कॉमन समस्या खांसी की होती है। परेशानी तब ज़्यादा हो जाती है जब आपको सूखी या बलगम वाली खांसी जकड़ ले। आज हम आपको ऐसी बहुत सारे नुस्खे बताने वाले हैं जिससे आपके जो भी ये खांसी से साइड इफ़ेक्ट्स हैं वो सब दूर हो जाएंगे। अजवाइन के फूल। एक स्टडी के मुताबिक अजवाइन के फूल का रस कफ होम रेमेडीज़ में फ़ायदेमंद होता है। इस फूल में फ्लेवोनॉइड्स नाम के यौगिक होते हैं जिससे खांसी खत्म होने लगती है और गले की मांसपेशियों को आराम मिलता है। इस रस के इस्तेमाल से गले की सूजन भी कम हो जाती है। आप अपने घर पर अजवाइन के कुछ पत्तों और 1 कप उबलते पानी का इस्तेमाल करके चाय बना सकते हैं। ये खांसी के में काफ़ी उपयोगी मानी जाती है। नमक के पानी से गरारा, ये तो आप लोगों के लिए आम सी बात है क्योंकि आप सब लोग ये चीज़ जानते हैं। खांसी होने की स्थिति में सबसे पहले अगर गले पर असर होता है और उसमें खराश होने लगती है। इस खराश को ख़त्म करने के लिए आपको गुनगुने पानी में 2 चम्मच नमक डालकर गरारे करने चाहिए। ऐसा करने से छाती में जो जमा हुआ कफ होता है वो निकल जाता है। एक्सपर्टों के मुताबिक आप अनानास का इस्तेमाल करके भी खांसी के असर को कम कर सकते हैं। इसमें ब्रोमेलैन नाम का एक यौगिक तत्व पाया जाता है जिससे खांसी उठनी बंद हो जाती है। कफ होने की स्थिति में राहत के लिए आप अनानास का एक टुकड़ा खाएं या फिर दिन में 3 बार या 3.5 ऑन्स अनानास का ताज़ा रस पिए। इससे आपको खांसी में काफ़ी आराम मिलेगा। अदरक। अदरक को औषधीय गुणों का खजाना कहा जाता है। यह छाती में कफ को खत्म करके खांसी में आराम देता है। खांसी होने की स्थिति में आप अदरक की चाय बनाकर पिएं। इससे आपको काफ़ी आराम मिलेगा। इसके साथ ही आप पानी में अदरक डालकर उसका भी सेवन कर सकते हैं। पेट की गड़बड़ी, अपच, उल्टी जैसी स्थिति में भी अदरक का सेवन फ़ायदा पहुंचाता है। सो ये कुछ नुस्खे थे जो आप लोग घर पे ही ट्राई कर सकते हैं। और गाइस, एक चीज़ मैं बताना चाहूँगी, यहाँ दी गई जो जानकारी है वो घरेलू नुस्खों और सामान्य जानकारियों पर आधारित है। सो थैंक यू।